दोस्तों आपने ये वाला बैकग्राउंड म्यूजिक कहीं सुना है? बेसिकली जो ये बैकग्राउंड म्यूजिक है वो एक कैट की आवाज़ है और जब ये रिकॉर्डिंग की गई थी तब वो कैट अपनी आखिरी सांस ले रही थी। आप इस बैकग्राउंड म्यूजिक को 2x करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये वाकई में एक कैट की आवाज़ है, बिकॉज इसका जो ओनर था उसने इस आवाज़ को, इस बैकग्राउंड म्यूजिक को स्लो करके इंटरनेट पे अपलोड कर दिया।